नेचुरल है जगह। चिड़िया कैसे कर रही है ची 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 ची। ये जो है ना, ये अपर टावर है रोपवे का। रोपवे प्रोजेक्ट है देहरादून में। कहाँ थे? पुरकुल गांव से ना, पुरकुल गांव से मंसूरी। किसी को घूमने आना हो, बढ़िया लोकेशन है एकदम। ये उधर आगे भितरली है। किसी ने भितरली अंदर बाहर कहीं भितरली जाना है